હેલ્લો વિદ્યાર્થી મિત્રો હું તમારો માનવ ક્લાસીસમાં સ્વાગત કરું છું સોલ્યુશન એનો કાંઈ મતલબ જ નથી પણ જે નવા છે તે અમારી ચેનલ ને ફટાફટ કરવાનું ભૂલતા નહીં અને શેર પણ કરવાનું ભૂલતા નહીં જેથી દરેક વિડીયો અમારા તમને મળી રહે ચાલો હવે આપણા પાઠનું સોલ્યુશન કરી રહી તો કે पाँच पाँच दो तो इनो प्रकार पर छह दो है छह कौन कौन लिखा है तो के कबीर रहीम अने तुलसीदास सीदा। तुल चलो ये ना विकल्प नो समझो ना प्रकारी देना चलो पहले विकल्प है रहीम का पूरा नाम क्या है तो के अब्दुरहीम खान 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 रहीम चरित मानस ग्रंथ किसने लिखा है तो के तुलसीदास कबीर कहाँ खड़े होकर सभी की कुशलता मांग रहे है, है तो के बाजार में सात किस वृक्ष पर लिपटे रहते हैं तो के क्या नहीं कहता है तो के अपना चलो कंचन शब्द का समानार्थी शब्द बताए तो के सोना हवा पाने के लिए किसे हिलाना जरूरी है तो के पंखा हमें पहलू जो मैं भी भूखा ना रहू खाली जगह ना भूखा जाए साधु ना कहो ना कहो से दोस्ती ना कहो से बेर उनते पहलियों वे खाली जगह जिन मुख निक सत नहीं तो के मुई चंदन भी से व्यापत नहीं लिपटे रहत तो भुजम विद्याधर खाली जगह बिना कहो आवे कौन तो के उद्यम हमें नीचे तक एक दो वाक्य प्रश्न जो आप पहला प्रश्न है कबीर किसे अपने द्वार से भूखा नहीं जाने देना चाहते तो के कबीर उनके द्वार आए हुए साधु फकीर को भूखा नहीं जाने देना चाहते कबीर के अनुसार कौन काम करने की बात पछताते हैं कबीर के अनुसार जो व्यक्ति सोचते समझते बिना काम करते हैं वह बाद में पछताते है कबीर क्या प्रार्थना करते हैं तो कबीर वो सबकी कुशलता और सबकी भलाई के लिए प्रार्थना करते हैं कबीर किस तरह के व्यक्ति है तो कबीर इस तरह के व्यक्ति है जिनको किसी से बेरिया दोस्ती नहीं है अजेज रहीम किसे मनुष्य को मरा हुआ समझते हैं जो मनुष्य कहीं मांगने जाते हैं रहीम उन्हें मरा हुआ समझते है कुशल किनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता तो के कुशल उत्तम प्रकृति वालों का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है रहीम के अनुसार हीरा बड़ा क्यों है तो के रहीम के अनुसार हीरा बड़ा है क्योंकि वह कभी अपने मूल्य स्वयं नहीं बताता कौन अपने प्रशंसा खुद नहीं करते तो के जो लोग बड़े होते हैं वह अपने प्रशंसा खुद नहीं करते रहीम ने रहीम के अनुसार बड़ा कौन है तो रही के, के अनुसार बढ़ावा है जो कभी भी अपने मुख से अपनी नहीं करता है। प्रश्न वित्तीय विद्यारूपी धन किस प्रकार पाया जा सकता है तो विद्यारूपी धन परिश्रम करके पाया जा सकता है तुलसीदास जी प्रेम और धन में से किसे महत्व देते हैं तो के तुलसीदास तो प्रेम और धर्म से प्रेम को महत्व देते हैं यदि भगवान आपको कुछ मांगने के लिए कहे तो आप क्या मांगना चा, चाहेंगे तो कि यदि भगवान मुझे कुछ मांगने के लिए कहे तो मैं उन्हें उनसे यही मांगूँगा कि वे मुझे इतनी शक्ति दे जिससे मैं अपने परिवार मित्र समाज और देश की मदद कर सकूं। अब नीचे छ प्रश्न के उत्तर लिखिए तो पहले वर्ष में जो है कबीर साहि से कितन, कितना कितना मांगते हैं तो के कभी समग्र संग्रह करना नहीं सही नहीं समझते वे भगवान से उतना ही अन्न और धन मांगते हैं जितना उनके परिवार के लिए जरूरी है उनके परिवार में ना कोई भूखा रहे और द्वार पर आया हुआ कोई भी साधु भी भूखा ना जाए कभी ईश्वर से इसे अधिक कुछ भी नहीं चाहते सच्ची है बिना सोचे कार्य करने से क्या होता है तो कि बिना सोचे समझे कार्य करने से कार्य बिगड़ जाता है काम बिगड़ने पर पछतावा होता है साथ ही दुनिया में हसी भी होती है लोग मजाक उड़ाते हैं इस प्रकार बिना सोचे कार्य करने से उसके बिगड़ जाने पर पछतावा होता है चंदन और भुजंग के उदाहरण द्वारा रहीम किया करते है तो फिर रहीम कहते है की सज्जन व्यक्ति बुरे लोगों के साथ रहते तो भी उनके प्रभावित नहीं होंगे जिस प्रकार चंदन के पेड़ पर सांप लिपटे होते पर भी उसमें सांपों का विषय व्यापक नहीं होता वह उनके विष से अछूता ही रहता है उसी तरह यदि व्यक्ति उत्तम कोटि का है तो वह संसार में रहो भी वहाँ की बुराइयों से दूर ही रहेगा उनका उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा रहीम बड़े लोग की क्या विशेषता बताते बड़े लोग की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि बड़े लोग कभी भी अपने मुख से स्वयं की बढ़ाई नहीं करते वे बड़ी बड़ी बातें करने अपना बड़प्पन नहीं दिखाते जिस प्रकार हीरा मूल्य व रत्न होने पर भी स्वयं अपना मूल्य नहीं बताता वैसे ही बड़े लोग खुद कभी अपनी प्रशंसा नहीं करते तुलसीदास किसके घर नहीं जाना चाहते तो क्या तुलसीदास ऐसे लोगों के घर नहीं जाना चाहते जहाँ अपने पद की भावना न हो हमें आया हुआ देखकर लोग हर्ष का अनुभव न करें जिनकी आंखों में स्नेह की चमक पैदा न हो ऐसे घर में कभी नहीं जाना चाहते अच्छे व्यक्ति की संगति से आपको क्या लाभ हो सकता है अच्छे व्यक्ति की संगति से मेरी बुद्धि सोच अच्छी होती है अच्छी अच्छी होगी मेरा चरित्र अच्छा बनेगा अपने निश्चित लक्ष्य को पाने के लिए मुझे प्रेरणा मिलेगी और रुकावटों को दूर करने के उपाय मिलेंगे सही रूप से सुखी जीवन जीने का तरीका सीखूंगा मैं अपनी बुरी आदतें दूर कर सकूंगा सातवा लोक धर्म के नाम पर कौन से અનમ કરતે તો કે ઇસ પ્રશ્નગા ઉત્તર વિદ્યાર્થીએને સોચ ઓર અનુભવ સે લખીએ તો કેમા વિદ્યાર્થીએને સોચ અનુભવ એને સોચ કેવી છે એનો ધારે પ્રશ્ન લખવાનો છે લો કિન કિન કારણોસે ભીખ માંગતે હે લો ગયા આયકા કોઈ સાધન ન હોને પર વિવસ હોકર ભીખ માંગકર અપના પેટ ભરતે હે બીજુ ઉચ લો અપાય હો જાન કે કારણ ભીખ માંગતે હે તીજુ પ્રકૃતિ आपदाओं जैसे भूकंप बाढ़ सूखा में सब कुछ नष्ट हो जाता है पर लोग भीख मांगते हैं कुछ लोग जो मेहनत नहीं करना चाहते ऐसे लोग ने भी भीख को ही अपना व्यवसाय है परीक्षा में बे मार्क में पूछाए तो सखी रीतना भाग कर विद्यार्थी चलो बिना विचारे जो करे तो वाचो पचताये काम बिगाड़े जग में होत हसाय तो प्रसुत प्रस्तुत पंक्ति में कबीर कहते हैं कि जो व्यक्ति बिना सोचे समझे काम करता है वह बाद में पछताता है वह इस प्रकार अपना काम तो बिगाड़ता है और दुनिया में उसकी हसे भी उड़ाई जा जा, उड़ाई जाती है बने बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल रही मन हीरा कब कहे लाख टका मेरो मोल प्रस्तुत पंक्ति में रहीम जी कहते हैं कि बड़े लोग कभी अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करते जो सचमुच बड़ा है वह कभी बड़े बोल नहीं बोलता बड़ी बड़ी बातें नहीं करता हीरा कभी नहीं कहता कि उसका मूल्य लाख रुपए है आवत तो हीर हर्षो नहीं नैनन नहीं स्ने पुलसी वहां न जाए कंचन बरसे मेघ, तो के प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी कहते हैं कि जिस घर के लोगों का हृदय तुम्हें आया हुआ देखकर खुश न हो और जिनकी आंखों में स्नेह भी की स्नेह की भावना न हो उस घर में कभी मत जाओ फिर भले ही वहाँ सोना ही क्यों बरसता ना हो चलो नीचे दोह पूर्ण करवाने से आप जोई सोई इतना दीजिए जामे कुटुम समय मैं भी भूखा ना रहो साधु न भूखा जाए પછી બીજું છે જો રહી ઉત્તમ પ્રકૃતિ કા કરી સંકસ કુસંગ ચંદન વિષ વ્યાપત નહીં લિપટે રહત ભુજંગ તીજો છે દોહે વિદ્યા ધન ઉદ્યમ વિના કહો જો પાવે કોન વિના ડુલાય ન મિલે છ્યો પંખા કોપોન ચલા દોહા પૂર્ણ હતા હવે આપણે એના સમાનાર્થી શબ્દ જોઈએ પહેલો સમાનાધિ શબ્દ છે નાક તો ધ્વનિ સાધુ તો સજ્જન પછી છે જગ તો સંસાર દોસ્તી તો મિત્રતા પછી પ્રકૃતિ તો સ્વભાવ પૂજન તો સત ઉદ્યમ તો પરિશ્રમ મેં તો મે કુટુંબ તો પરિવાર હવે છે વચન પરિવર્તન ગમલા તો ગમલે એના ઉપરથી કુમાર કે બસ બહુ સારે ગમલે એટલે કે જે આ વચન બદલાવ એને તમારે વાક્ય બનાવવાના છે એ તમારી રીતે પણ તમે બનાવી શકો છો માલા તો માલાએ કહાની તો કહાનીયા તિથિ તો તિથિયા ડીબીયા તો ડીબીયા પછી ચૂડી તો ચૂડી હે જો છે એવું કે આ લગામે ઉપર રે સેના તો સેનાય વસ્તુ તો વસ્તુ હે સહેલી તો સહેલીયા अब नीचे छह शब्दों का अर्थ ते परीक्षा में पूछे छे सरकी रीत न भागा कर लेवा चलो पहला छे उद्यम तो परिश्रम प्रकृति तो स्वभाव खैर तो कुशल कुसंग तो बुरी संगत પછી तो कंचन तो सोना जप माला तो जप करने की माला दुख तो खेद बोझ तो साथ हर्ष तो खुशी હવે નીચે તમને એનું આપેલું છે નિમિત ઉત્તર મે લખીએ એસી પહેલીઓ કા નિર્માણ કીજીએ કે ઓર અપની નોટબુક મે લખીએ પોતા પતંગ ચીડિયા અને કૂતા ઉપર ચલો આ વિડિયો ને આપણે અહીં વિરામ આપશું તો અમારી ચેનલ ને તમે વધુ વખત શેર કરશો એ આશા રાખીએ છીએ અને તમે પણ અમારી ચેનલ સાથે જોડાશો તેના માટે સબસ્ક્રાઇબ એન્ડ લાઈક કરવાનું ભૂલવાનું નથી તો ફટાફટ આપણી ચેનલને શેર પણ કરી દેવો અને તમે પણ લાઇક એન્ડ સબસ્ક્રાઈબ કરી દેવો એવી મેં આશા રાખીએ છીએ